Hello and very good morning to one and all. I am Dr. Rakesh Singh Paraste, Assistant Professor and Head of the Department of English from Swami Vivekananda Government Postgraduate College, Harda, Madhya Pradesh. Dear student, welcome back to my YouTube academic channel. And today I am going to talk about the very important and interesting patriotic poem that is Where the Mind is Without Fear, which is written by Rabindranath Tagore. And this is in the syllabus from your BA, BSc, BHSc, BCom first year foundation course English language as per your latest updated syllabus as per NEP 2020. And you will find it from unit number 1, lesson number 1. So let us start this presentation. But before starting to this presentation, I would like to share here that कि मैं यह जो वीडियो है बाइलिंगुअल बनाऊंगा, जिससे आप लोगों को समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो और सभी लोगों को आसानी से समझ में आ जाए. और मुझे पूरा विश्वास है कि इस वीडियो से आप लोग एग्जाम में 3 नंबर आसानी से ला सकते हैं. तो आइए स्टार्ट करते हैं. 3 से 4 नंबर डेफिनेटली आता है, जो कि लास्ट ईयर के एक्सपीरियंस है. और मैंने लास्ट में आप लोगों के लिए जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अब पूछे जाते हैं, पूरे 50 नंबर के क्वेश्चन रहेंगे, जो सभी क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे. और मैंने वो सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड किया है जो लास्ट ईयर के एग्जाम में विभिन्न यूनिवर्सिटीज़ में, मध्य प्रदेश की यूनिवर्सिटीज़ में पूछे गए थे. तो डेफिनेटली इस वर्ष जो भी स्टूडेंट एग्जाम में अपीयर होंगे, उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा. उनको आइडियाज़ मिल जाए किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं. और यह वीडियो डेफिनेटली आपको 3 से 4 नंबर जरूर दिलाएगा. तो आइए शुरुआत करते हैं. लेट अस स्टार्ट दिस प्रेजेंटेशन. आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ दिस वीडियो, ऑफ दिस लेक्चर, डेफिनेटली डियर स्टूडेंट, यू विल बी एबल टू लर्न अबाउट हु इज रविन्द्रनाथ टैगोर. एंड यू विल ऑल्सो लर्न अबाउट व्हाट इज द समरी एंड थीम ऑफ द पोयम. और असेसमेंट और सेल्फ एवेल्युएशन जो पार्ट रहेगा, उसमें आप जान पाएंगे कि कैसे, किस प्रकार से एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप कैसे इसका करेक्ट आंसर दे सकते हैं. तो डेफिनेटली यू विल गिव द करेक्ट आंसर्स इन योर एग्जामिनेशन. So before starting to this poem, we will now discuss about who is Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore को आप सभी लोग जानते हैं. Rabindranath Tagore was born on 7th of May 1861 and died on 7th of August 1941. And you know very well that he belongs to Calcutta, India. And Rabindranath Tagore was one of the greatest poet. dramatist, singer, novelist, short story writer, philosopher and an educationist. So definitely today we will talk about such a greatest personality, that is Rabindranath Tagore, and we can say he is a versatile genius. And you all of you know that his poems, the basic themes of his poems based on nature, love, religion and philosophy. And you all of you know that he wrote national anthem for India as well as Bangladesh also. Okay, so if you talk about his greatest achievements, so first of all, we all of you know that he wrote one of the masterpiece world famous book, that is Gitanjali. Originally that Gitanjali book originally published in Bengali, because he belongs to West Bengal, Calcutta. So definitely he wrote Gitanjali in Bengali language, and Bengali version mein yeh jo publish hua tha in the year 1910. And then after that, Tagore himself translated Gitanjali into English version, and the English version of Gitanjali was published in the year 1912. And the introduction part of Gitanjali was written by his Irish friend William Butler Yeats. इन चीज़ों को याद रखिएगा, यही आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं. ये भी पूछ दिया जाएगा कि व्हाट इज द सबटाइटल ऑफ द पोयम गीतांजलि, तो इसका आंसर है सॉन्ग ऑफरिंग. हिंदी में बात करें तो गीत अंजलि, गीत को ऑफर करना, सॉन्ग को ऑफर करना, दैट इज गीतांजलि. ये आपसे पूछे जाते हैं. अच्छा, मैं गीतांजलि के बारे में चर्चा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो पोयम हम पढ़ेंगे आज का, वेयर द माइंड इज विदाउट फियर, वो गीतांजलि से ही लिया गया है. गीतांजलि में लगभग हमारे पास 103 पोयम्स हैं, जो आपकी इंग्लिश वर्जन में ट्रांसलेट टैगोर ने जिसमें किया है, उसमें 35वें नंबर का पोयम है आज जिसको हम चर्चा करेंगे, वेयर द माइंड इज विदाउट फियर. और हम सबसे पहले जानते हैं कि रविन्द्रनाथ टैगोर ऐसे पर्सन थे जो कि इंडिया के लिए सबसे पहले साहित्य के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिलाया. याद रखिए, ना सिर्फ इंडिया के लिए बल्कि अपने एशियन कंट्रीज में जितने भी हम आते हैं, वहाँ ही
was awarded Nobel Prize for Literature in the year 1913 for his masterpiece, world famous book that is Gitanjali, which was published in 1912, and he was awarded Nobel Prize for Literature in 1913. याद रखिए गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज मिला था 1913 में और वह फर्स्ट इंडियन बना जिसको साहित्य के क्षेत्र में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया, और सिर्फ फर्स्ट इंडियन ही नहीं बल्कि फर्स्ट एशियन बना जिसको साहित्य के क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला। तो यदि हम इसको रेंडमली इसको तैयार करेंगे, यहाँ से 100% एक या दो क्वेश्चन बनेगा इस स्लाइड से। तो याद रखिएगा रविन्द्रनाथ टैगोर रॉट मास्टरपीस बुक दैट इज गीतांजलि, एंड व्हाट इज द सबटाइटल ऑफ गीतांजलि, सॉन्ग ऑफरिंग, और हु रॉट द इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ गीतांजलि, तो आप लिखिएगा डब्ल्यू बी येट्स, और इंट्रोडक्शन पार्ट्स डब्ल्यू बी येट्स ने लिखा। और ये पूछा जाएगा कि हु ट्रांसलेटेड गीतांजलि इनटू इंग्लिश, तो लिख लीजिएगा टैगोर हिमसेल्फ, टैगोर स्वयं उसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया। एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ इंग्लिश, यदि वो बंगाली में ही रहता, क्योंकि ओरिजिनली 1910 में बंगाली में पब्लिश हुआ, बंगाली में ही रहता तो हम इंडिया वाले खुद उसको समझ नहीं पाते क्योंकि इंडिया में बहुत से लैंग्वेज बोले जाते हैं। यदि हिंदी में होता तो सिर्फ हिंदी बेल्ट के लोग समझ पाते, हिंदुस्तान के लोग, या कि जहाँ जहाँ उन देशों में जहाँ हिंदी बोली जाती है। लेकिन विलियम बटलर येट्स ने एडवाइस दिया, विलियम बटलर येट्स एडवाइस दैट कि यू हैव टू ट्रांसलेट इट इनटू इंग्लिश, डेफिनेटली ऑल द पीपल ऑफ द वर्ल्ड कैन रीड एंड अंडरस्टैंड दैट योर पार्टिकुलर मास्टरपीस बुक, एंड डेफिनेटली ही डिड द सेम एंड ही ट्रांसलेटेड गीतांजलि इनटू इंग्लिश, एंड आफ्टर द पब्लिकेशन ऑफ इंग्लिश वर्जन ऑल द पीपल ऑफ वर्ल्ड कैन रीड एंड अंडरस्टैंड व्हाट अ ब्यूटीफुल पेट्रियोटिक सॉन्ग एंड पोएम्स आर देयर, एंड दैट्स व्हाई नेक्स्ट ईयर इन द ईयर 1913 ही वाज अवार्डेड नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर। तो इस स्लाइड को जरूर याद रखिएगा, यहाँ से आपके एक या दो नंबर क्वेश्चन 101% पूछे जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आपके पोयम को। ये आपका पोयम है, लेकिन उसके पहले इंट्रोडक्शन हम पोयम के बारे में बताएंगे कि दिस इज अ वेरी सिंपल पोयम एंड विच इज एड्रेस्ड डायरेक्टली एड्रेस्ड टू गॉड, एंड इट इज रिटन इन 3 वर्स विदाउट एनी राइम स्कीम, एंड इट इज वन ऑफ द बेस्ट पोयम्स taken from the book Gitanjali, and this is the poem number 35th, and I have already talked about that Gitanjali contains in about 103 poems in English version. Okay, so this is the actual poem which is written by Rabindranath Tagore. So let us start this poem. Where the mind is without fear and head is held high, मैं bilingual रखूँगा ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। Where it means that वहाँ, कहाँ मतलब इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं, जगह के बता रहे हैं। अब याद रखिएगा इस पोयम को रविन्द्रनाथ टैगोर ने तब लिखा था जब हमारा देश ब्रिटिशर्स के उसमें था, स्लेव में थे हम लोग, एक तरह से ब्रिटिशर्स की गुलामी में थे। तो उस समय रविन्द्रनाथ टैगोर चाहते थे कि अपने देश की स्वतंत्रता के लिए हे मेरे देशवासियों जागो उठो, ईश्वर से उन्होंने प्रेयर कर रहा है इस पोयम के माध्यम से कि ओ माई गॉड कि मेरे देशवासियों को जगाओ ताकि वो इस देश की स्वतंत्रता दिलाने में अपना योगदान दे सकें और फ्री माइंड से रह सकें, जहां एजुकेशन फ्री हो, अच्छा कार्य कर सकें और अपने परिपूर्णता की ओर बढ़ सकें, और हर उनकी जो भी मतलब वो फ्री माइंड से रह सके, जहां भी जाएं गर्व से रह सके, ये इस पोयम में उन्होंने बताया है। तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि इंडिपेंडेंस के पहले, स्वतंत्रता के पहले किस कंडीशंस में हमारी इंडियन रही होगी, उसके बारे में हम यहाँ चर्चा करेंगे, और कैसे उन्होंने देश के लोगों को आह्वान किया ईश्वर को संबोधित करते हुए कि हे मेरे प्रभु मेरे देशवासियों को जगाइए सो दैट दे कैन कंट्रीब्यूट फॉर द फ्रीडम ऑफ आवर कंट्री। सो लेट अस स्टार्ट दिस प्रेजेंटेशन। वेयर द माइंड इज विदाउट फियर एंड हेड इज हेल्ड हाई, वेयर मीन्स वहाँ जहाँ, मतलब हमारे देश में ईच एंड एवरी सिटीजन एवरी पीपल ऑफ आवर कंट्री विल लिव विदाउट एनी काइंड ऑफ हेजिटेशन, फ्री स्टेट ऑफ माइंड, बिना कोई डर के, मतलब निर्भीक वो रह सकें, एंड द हेड इज हेल्ड हाई, और हर एक भारतीय का जो सिर हो वो गर्व से ऊंचा हो। इट मीन्स दैट हियर द पोएट रविन्द्रनाथ टैगोर टॉक्स अबाउट दैट एवरी इंडियंस हेड शुड बी हेल्ड हाई विथ फुल ऑफ डिग्निटी, फुल ऑफ रिस्पेक्ट, और तभी ये हो पाएगा जब हमारा देश स्वतंत्र हो पाएगा। और हम यदि गुलामी की जंजीरों में जकड़े ही रहेंगे तो हम क्या गर्व से चल सकते हैं? नो, इट इज़ नॉट पॉसिबल। दैट्स वाई हियर रविन्द्रनाथ टैगोर टॉक्स अबाउट दैट our head should be held high with full of dignity, full of respect. Where knowledge is free, because all of you know that here, कि
एजुकेशन उस समय के कंडीशन में जब हमारा देश गुलामी में था, तो एजुकेशन इज नॉट फ्री फॉर ऑल द पीपल बिकॉज ब्रिटिशर्स डिड नॉट वांट टू टीच इंडियंस बिकॉज दे नो वेरी वेल दैट यदि इंडियन पढ़ेंगे तो हम यहाँ सत्ता शासन नहीं कर पाएंगे इस देश में. दैट्स वाई दे डिड नॉट वांट टू टीच इंडियन पीपल. या डेफिनेटली दे प्रोवाइडेड द एजुकेशन ओनली फॉर द एलाइट क्लास पीपल. सो दैट्स वाई हियर रविंद्रनाथ टैगोर टॉक्स अबाउट दैट एजुकेशन नॉलेज. इट मीन्स दैट ही आर टॉकिंग अबाउट एजुकेशन. ओके, एजुकेशन शुड बी फ्री, एजुकेशन शुड बी ओपन फॉर ऑल. इट शुड नॉट बी रिस्ट्रिक्शन बाय योर कास्ट, योर कलर, योर रिलीजन. यह कोई जाति धर्म संप्रदाय से एजुकेशन को बैरियर नहीं रखना चाहिए. इट शुड बी फ्री एंड इट शुड बी ओपन फॉर ऑल. आइदर यू आर हायर क्लास पीपल आर लोअर क्लास पीपल आर मिडिल क्लास पीपल, एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल. ओके, याद रखिए ये क्वेश्चन पूछा जाएगा और पूछा गया है पिछले वर्ष में कि एजुकेशन इज फ्री का क्या तात्पर्य है कभी का. तो ये आप बताइए कि एजुकेशन शुड नॉट बी रिस्ट्रिक्टेड बाय योर कास्ट, योर कलर, योर क्रीड. ओके, कि आपके धर्म जाति संप्रदाय से इसको रिस्ट्रिक्शन नहीं करना चाहिए. इट शुड बी इक्वल फॉर ऑल. एंड थर्ड लाइन पोएट टॉक्स अबाउट दैट वेयर द वर्ल्ड हैज नॉट बीन ब्रोकन अप इनटू फ्रैगमेंट्स. ओके, हियर द पोएट इज नॉट टॉकिंग अबाउट ओनली इन इंडिया बट ही इज टॉकिंग अबाउट वर्ल्ड, क्योंकि हमारा इंडियन का यही एक रहता है कि वसुदेव कुटुंबकम. ओके, सो दैट्स वाई रविंद्रनाथ टैगोर टॉक्स अबाउट दैट वेयर द वर्ल्ड हैज नॉट बीन ब्रोकन, जहां दुनिया एक तरह से ब्रोकन कंडीशन में ना हो, अप इनटू फ्रैगमेंट्स. फ्रैगमेंट्स मीन्स यहाँ स्मॉल पीसेस, जहाँ हमारा देश दुनिया टुकड़ों में बटा ना हो. ओके, ही इज टॉकिंग अबाउट दैट. इट मीन्स दैट पोएट्स वांट्स हियर दैट वी शुड बी यूनाइटनेस, हमारे अंदर एक एकता का मतलब भावना जागने चाहिए. हमारा देश, हमारा विश्व जो है, हम जो है एक दूसरे से मतलब बाय नैरो डोमेस्टिक वॉल में बटना नहीं चाहिए. व्हाट इज द मीनिंग हियर नैरो डोमेस्टिक वॉल. सो पोएट हियर टॉकिंग अबाउट दैट सोशल बैरियर्स. ओके, सोशल इविल्स सच लाइक दैट कि हम अलग अलग जाति के हैं, अलग धर्म के हैं, अलग संप्रदाय के हैं, इस तरह से बटे हुए हैं, तो हमें बटना नहीं चाहिए. देर इज अ नीड टू बी यूनाइटनेस. दैट्स वाई वी कैन फाइट टू दिस ब्रिटिशर्स एंड वी कैन गेट द फ्रीडम फॉर आवर कंट्री. सो ओके, सो हियर पोएट्स टॉक अबाउट दैट वेयर वर्ल्ड हैज नॉट बीन ब्रोकन इन टू स्मॉल पीसेस, स्मॉल पीसेस जस्ट लाइक योर कास्ट, योर क्रीड, योर कलर, योर रिलीजन, तो इनमें बटा नहीं होना चाहिए. ऐसे नैरो डोमेस्टिक वॉल्स में, ऐसे संकुचित दिमाग में बटा नहीं होने चाहिए. हमें एकता होनी चाहिए, एकजुटता होनी चाहिए. देन वी कैन गेट इंडिपेंडेंस, वी कैन गेट फ्रीडम फॉर आवर कंट्री. ओके, एंड नेक्स्ट लाइन पोएट टॉक्स अबाउट दैट वेयर वर्ड्स कम आउट फ्रॉम द डेप्थ ऑफ ट्रूथ, वेयर ईच एंड एवरी पीपल ऑफ आवर कंट्री कैन talks about without any kinds of fearless and the word, जो भी उनके शब्द आए वो कैसे आने चाहिए, उसमें सच्चाई हो. और वो कहाँ से आना चाहिए, वर्ड्स कम आउट फ्रॉम द डेप्थ ऑफ ट्रुथ, बॉटम ऑफ योर हार्ट से आना चाहिए, आपके दिल से आना चाहिए. उसमें सच्चाई होनी चाहिए, उसमें गहराई होना चाहिए, उसमें कोई मतलब एक तरह से सुपरस्टिशंस नहीं होने चाहिए, कोई डर नहीं होना चाहिए. सच्चाई से, हिम्मत से बाहर मतलब शब्द आपके निकलने चाहिए. तभी हो सकता है जब आपका देश स्वतंत्र होगा. वेयर टायरलेस स्ट्राइविंग स्ट्रेचेस इट्स आर्म्स टूवर्ड्स परफेक्शन, जहाँ टायरलेस जो अथक, जो कंटिन्यू जो स्ट्रगल कर रहे हैं काम करने वाले, हर काम करने वाले व्यक्ति को, यहाँ में काम करने वाले सिर्फ वर्कर को नहीं बोलता, हर इंडियन को, जो भी हम यहाँ कार्य कर रहे हैं, जो स्ट्राइव मतलब एक तरह से प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं, तो स्ट्रेचेस इट्स आर्म्स टूवर्ड्स परफेक्शन. इट मीन्स दैट कि हमें जो है परफेक्शन की ओर, पूर्णता की ओर हमें मतलब हमें कार्य करना चाहिए. तभी हो पाएगा जब हमारा देश स्वतंत्र हो पाएगा. वेयर द क्लियर स्ट्रीम ऑफ रीजन, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपके रीजन, रीजन का मतलब कारण नहीं कहेंगे, यहाँ तर्क कहेंगे, लॉजिक कहेंगे. जहाँ हर भारतीय का जो लॉजिक होगा, तर्क होगा, विचार होगा, वो क्लियर स्ट्रीम की तरह होना चाहिए. स्ट्रीम एक जो धारा होती है, बहने वाली जो धारा होती है ना, वो कभी भी अपने रास्ता को हैज नॉट लॉस्ट इट वे, अपने रास्ते से कभी भटकती नहीं है जो बहती हुई धारा होती है. इन टू द ड्रेरी, जो बिल्कुल डल डिजर्ट, जो मरुस्थल सैंड होता है, आप डेड हैबिट होती है, तो ऐसी चाहे मरुस्थल आए, चाहे कोई भी उसके सामने कितने भी ऑब्स्टिकल्स क्यों ना हो, एक जो स्ट्रीम होता है, धारा होता है, वह अपने रास्ते को कभी खोती नहीं है, निरंतर कंटिन्यूसली
वो बढ़ती जाती है. तो जस्ट लाइक आवर रीजन, आवर लॉजिक, आवर थिंकिंग शुड बी द सेम. उसी की तरह हमारा लॉजिक होना चाहिए, हमारा थिंकिंग प्रोसेस होना चाहिए कि वो अपने मुख्य धारा से, मेन स्ट्रीम से भटके ना, वो इक्वल बढ़िया चलते रहे. चाहे हमारे सामने कितने भी प्रॉब्लम आए, हमें अपने लॉजिक को खोना नहीं है, हमें पॉजिटिव थिंकिंग रखना है, निगेटिव थिंकिंग नहीं लाना है. Where the mind is led forward by thee, और यहाँ कभी कहता है कि by thee into ever widening thought and action. That's why ईश्वर को संबोधित करते हुए कहता है कि into that heaven of freedom my father let my country work. यहाँ से बता रहा हूँ मैं कि जहाँ हर भारतीय का जो mind हो is led forwarded by thee. Thee means you. You किसको address किया है? God को address किया है इस poem में कवि ने, कि प्रभु आपके माध्यम से हर भारतीय का जो mind हो वो मतलब किसकी ओर बढ़ते रहना चाहिए, इनटू इवर वाइडनिंग थॉट एंड एक्शन. वो पॉजिटिव थॉट्स की ओर सोचकर बढ़ना चाहिए हर भारतीय का दिमाग. उनकी जो भी एक्शन है, जो भी कार्य है, वो संपूर्णता की ओर जाए, उनमें परफेक्शन आए, उनमें एक तरह से संतुष्टि सेटिस्फेक्शन की भावना आए जब जो भी कार्य करे वो. into that heaven of freedom, और ऐसे देश में रहें जहां मतलब इस स्वर्ग रूपी इस स्वतंत्रता को वो प्राप्त कर पाए. माई फादर, फादर के यहाँ कैपिटल में किया गया. इट मीन्स दैट हियर पोएट्स एड्रेस टू किसको एड्रेस करता है, वो गॉड को एड्रेस करता है कि हे मेरे गॉड, कि ऐसी मतलब स्वतंत्रता रूपी स्वर्ग मेरे देशवासियों को ले चलो. मतलब यहाँ हीवन ऑफ फ्रीडम का मतलब है मतलब स्वतंत्रता मिल जाए हमारे देश को. वो तभी मिलेगा जब हम फ्री माइंड से रह पाएंगे, हम गर्व से चल पाएंगे, हर कार्य को हम परफेक्शन के साथ कर पाएंगे. हमारे में यूनिटी होना चाहिए, एकता होनी चाहिए, सच्चाई से हमारे शब्द बाहर आना चाहिए. कोई भी काम करें परफेक्शन की ओर बढ़ना चाहिए. हमारा जो लॉजिक थिंकिंग है वो बिल्कुल भटकना नहीं चाहिए, मुख्य धारा से रहना चाहिए. तो लेट माई कंट्री अवेक, हे मेरे प्रभु मेरे देशवासियों को जगाओ, सो दैट दे कैन कंट्रीब्यूट फॉर द फ्रीडम ऑफ आवर कंट्री. तो इतना सुंदर सा यह इतना छोटा सा पोयम है जो कि ईश्वर को संबोधित करते हुए रविन्द्रनाथ टैगोर ने यहाँ लिखा है. तो ये आपका पोयम है, छोटा सा पोयम. और इसके जो सेंट्रल थीम के बारे में बात करें, इफ यू टॉक अबाउट द सेंट्रल थीम, सो अंडरलाइंग थीम ऑफ द पोयम इज एब्सोल्यूट फ्रीडम डेफिनेटली, एंड द पोएट वांट्स द सिटीजंस ऑफ आवर कंट्री टू बी लिविंग इन अ फ्री स्टेट ऑफ माइंड. और यदि हम समरी के बारे में बात करें तो आई हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट दैट कि द पोएट वांट्स इन द वेरी फर्स्ट लाइन द सिटीजंस ऑफ हिज कंट्री टू बी लिविंग इन अ फ्री स्टेट एंड एवरी इंडियंस हेड शुड बी हेल्ड हाई विथ फुल ऑफ डिग्निटी फुल ऑफ रिस्पेक्ट. ये आपके समरी हैं जो कि मैं हिंदी में बता दिया, हिंदी इंग्लिश में. डेफिनेटली इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और आसानी से इसको आप पढ़ सकते हैं. यहीं से पूरे क्वेश्चन बनेंगे. थर्ड लाइन सेकंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है. नॉलेज इज फ्री, जिसका मतलब है द एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल, इट शुड बी एक्सेसिबल टू ऑल इरिस्पेक्टिव ऑफ योर कास्ट योर कलर योर रिलीजन एंड so on. It should be open for all, equal for all. Okay, the people of the country should be living united. There is a need, urgent need of unity. Unity की जरूरत है. बिना unity के कुछ भी संभव नहीं है. They should not be broken into small pieces. Narrow domestic walls में हमें बटना नहीं चाहिए, हमें में एकता होनी चाहिए. Narrow domestic wall, it means that social barriers like your caste, your religion, your region, इनसे आपको बटना नहीं चाहिए. आपको एकता में आनी चाहिए, तभी आप स्वतंत्रता प्राप्त कर पाएंगे. दे एक्ट, और जो भी हम कार्य करें वो फ्रीलेसली करें, बिना कोई डर के करें. वर्क टायरलेसली, अथक प्रयास करें टू बी गुड ह्यूमन बीइंग, और हम परफेक्शन की ओर बढ़ें. द पीपल मस्ट रिमेन फ्री फ्रॉम द सुपरस्टिशंस, मस्ट ट्राइव टू अचीव परफेक्शन टू देयर स्किल्स, एंड दे हैव ह्यूमैनिटेरियन एटीट्यूड. हमारे अंदर एक ह्यूमैनिटी की भावना होनी चाहिए. एंड आर ट्रू टूवर्ड्स ईच अदर विदाउट एनी फियर एंड रॉन्ग फीलिंग्स. द पोएट ऑल्सो विशेस दैट जस्ट एज स्ट्रीम फ्लोस ऑन एंड ओवरकमिंग ऑल द ऑब्स्टेकल्स ब्लॉक its way finally reaches into destination. The same is that our region, our thought, our thinking process should be the same, just like a clear stream. Okay, so this is the very simple prayer to God, dear student. And here the poet talks about him. He means to God, please awaken to my country people into a heaven of freedom of good thoughts, good words and good actions, so that our India will become फ्रीडम फ्रॉम दीज ब्रिटिशर्स. ओके, तो इसके बारे में यहाँ कभी बात करते हैं. अब ये असेसमेंट पार्ट है जिसमें लास्ट ईयर में आए हुए क्वेश्चंस पेपर हैं. इस प्रकार से आपके सामने क्वेश्चंस पेपर रहेंगे, आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है. OMR से एग्जाम होंगे आपके, आपको उसमें टिक लगाना है, सही ऑप्शन चूज करना है, चूज द करेक्ट ऑप्शन में. जैसे आप लोगों के लिए मैं रखा हूँ, ये आए हुए क्वेश्चन पेपर हैं, तो डेफिनेटली इसको ध्यान रखिए आप लोग.
हु इज द पोएट ऑफ द पोएम वेयर द माइंड इज विदाउट फियर, डेफिनेटली योर करेक्ट ऑप्शन इज आर कौन रहेंगे यहाँ, रविंद्रनाथ टैगोर. ओके योर करेक्ट आंसर इज रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन नंबर सी. एंड सेकेंड क्वेश्चन है टैगोर कंपेयर्स रीजन, मैं बार बार बोल रहा था रीजन, हमारा लॉजिक, हमारा रीजन, हमारा थिंकिंग प्रोसेस कैसा होना चाहिए, किसके जैसे होना चाहिए, नदी के समान नहीं, यहाँ स्ट्रीम मतलब एक धारे के समान होना चाहिए, जो धारा होता है ना नदी की धारा वो कभी रुकती नहीं चाहे उसके सामने कितने भी मुसीबत आए, तो वैसे हमारा ये होना चाहिए. आए हुए क्वेश्चन है मैं आपको बता रहा हूँ ये, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी स्ट्रीम. ओके थर्ड क्वेश्चन, दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर यू. टैगोर वॉज अवार्डेड नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर इन विच ईयर, 1913. ओके करेक्ट ऑप्शन इज सी, किस बुक के लिए मिला. नेक्स्ट क्वेश्चन है ही वॉज अवार्डेड नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर, दैट इज गीतांजलि. किसके लिए मिला था उसको, गीतांजलि. गीतांजलि सबसे पहले 1910 में बंगाली में पब्लिश हुआ, फिर अपने दोस्त जो उनके आयरलैंड के दोस्त थे विलियम बटलर येट्स, उन्होंने एडवाइस किया कि इसको आप इंग्लिश में पब्लिश करो तो पूरे विश्व के लोग पढ़ेंगे, और ऐसे ही उन्होंने किया और 1912 में इंग्लिश वर्जन में पब्लिश हुआ, और 1913 में हमारे भारत देश के लिए सबसे पहला नोबेल प्राइज लाने वाले रविन्द्रनाथ टैगोर बने. ओके नेरो डोमेस्टिक वॉल्स मीन्स डेफिनेटली आप ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ कि सोशल बैरियर्स होते हैं, सोशल प्रेजडिस होते हैं. ओके द पोएम वेयर द माइंड इज विदाउट फियर इज एड्रेस टू, किसको एड्रेस किया है, गॉड को, पोएट को, कि पोएट्स के फादर को, कि पोएट के मदर को. ऑलरेडी मैं बताया हूँ किसके एड्रेस किया है, गॉड को किया है. और यहाँ और आपके सामने क्वेश्चन हैं जिसको मैं यहाँ इंक्लूड किया हूँ. टैगोर रॉट ओरिजिनली गीतांजलि इन टू विच लैंग्वेज, डेफिनेटली बंगाल से है तो बंगाली लैंग्वेज में लिखा, करेक्ट ऑप्शन इज ए बंगाली. व्हाट इज द सब टाइटल ऑफ द गीतांजलि, गीतांजलि का सब टाइटल क्या है, याद रखिए पूछा जा सकता है, पिछले बार नहीं आया, इस बार 101% आने के चांसेज हैं इनकी. सॉन्ग ऑफरिंग, सॉन्ग को ऑफर करना, गीतांजलि गीत को अंजलि करना है ना. द एक्सप्रेस नॉलेज इज फ्री मीन्स, ये क्वेश्चन आया है और आएगा भी और आने वाले समय में भी आएगा, ध्यान रखिएगा. नॉलेज इज, नॉलेज मीन्स एजुकेशन, एजुकेशन कैसा होना चाहिए कवि के अनुसार, तो एजुकेशन शुड बी फ्री फ्रॉम ऑल इरिस्पेक्टिव टू योर कास्ट योर क्रीड योर कलर, ये आपके धर्म जाति संप्रदाय से वो नहीं होना चाहिए, इट शुड बी इक्वल फॉर ऑल होना चाहिए, आइदर यू आर हायर क्लास पीपल लोअर क्लास पीपल मिडिल क्लास पीपल, एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल. और मैं आपको बताना चाहूंगा एजुकेशन इज द पावर इज द वीपन. ओके इसलिए पढ़ाई कीजिए, कीप लर्निंग. ओके नेरो डोमेस्टिक वॉल, आई थिंक ये रिपीट हो गया है क्वेश्चन, तो सोशल प्रेजुडिस से आपको जानते हैं इसको. हु रोट द इंट्रोडक्शन ऑफ गीतांजलि, हु रोट द इंट्रोडक्शन टू गीतांजलि, गीतांजलि का इंट्रोडक्शन पार्ट किसने लिखा था, तो उनके आयरलैंड के एक इंग्लिश के महान कवि हैं विलियम बटलर येट्स, उन्होंने इंट्रोडक्शन पार्ट लिखा था गीतांजलि का. ओके एंड हु ट्रांसलेटेड गीतांजलि इनटू इंग्लिश, ये आने के चांसेस इसको पढ़ लीजिएगा कि गीतांजलि को इंग्लिश में ट्रांसलेशन किसने किया, टैगोर हिमसेल्फ ने ट्रांसलेट किया. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो डियर स्टूडेंट, और मैं आप लोगों के लिए अब मैं अपने मतलब चैप्टर वाइज पूरी तरह से मेरा एक प्लानिंग है कि आप लोगों की जो पूरा सिलेबस है मैं कंप्लीट कराऊं. चैप्टर वाइज मैं ऑलरेडी पहले वीडियो बनाया था रविंद्रनाथ टैगोर के ऊपर, इस पोएम के ऊपर, लेकिन उस समय NEP लागू नहीं हुआ था और हमारा मध्य प्रदेश पहला ऐसा स्टेट है जिन्होंने NEP 21-22 स्टार्ट किया हुआ है, ये हमारा सेकेंड सक्सेसफुल ईयर चल रहा है. तो ये जो वीडियो मैं अपडेटेड आपके अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस के अनुसार लाया हूँ, तो आप कीप वॉचिंग कीप लर्निंग और पढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए, और गुड लक एंड बेस्ट विशेस एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, और सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और जितने आपके स्टूडेंट हैं फ्रेंड सर्कल हैं उसमें शेयर कीजिए ताकि वो भी आसानी से इसको सीख सकें समझ सकें. एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो डियर स्टूडेंट, थैंक यू सो मच.